दिखाती है, सब दिखा देगी साहब। कैंडल जलाई तो सूट दिखाया, बूट दिखाया, घर का सारा सामान दिखा दिया। पर लाइट गई और कभी टार्च जलाई, बैटरी जलाई तो उसने कहा मेरा छपका जो है सूट पर मारेगा तो सूट दिखेगा, बूट पर मारेगा तो बूट दिखेगा। गुरु जो है वो कैंडल नहीं है, वो बैटरी है, वो इसको छुड़ाकर उस पर फोकस मारता है और उससे जोड़ देता है। उसने कह दिया